डैड, हम आ गए। हेलो बच्चों। वो वो अरे तुम घबराना बंद करो। इनसे मिलिए डैड, ये हैं लिन यांग। हेलो अंकल, मेरा नाम लिन यांग है। ओह, तो तुम हो लिन। हेलो, आ जाओ, चप्पल पहन लो। अब यहाँ। अरे आ जाओ, आराम से बैठ जाओ यहाँ। ए, तुम क्यों आए हो? अरे क्या इत्तेफाक है। मैं यहाँ अंकल से इवेंट की बात करने आया था। डोंगसिन सिटी के नए लीडर यहाँ मौजूद हैं। अंकल, ये सब आपके और आंटी के लिए लाया हूँ। थैंक यू, तुम बहुत अच्छे हो। हाँ, बैठ जाओ। मदद करने आए हो? बिल्कुल भी नहीं। झूठ मत बोलो। थोड़ा तमीज से बात करो। हाँ, तुम यहाँ बैठकर बात करोगे या खड़े खड़े ही करोगे? बैठ जाते हैं। लिन, तुम्हारे मास्टर तुम्हारा जिक्र करते थे। गो की माँ से बहुत बात होती थी उनकी फोन पर। लोग आते हैं और चले जाते हैं, कोई बच नहीं सकता इससे। धैर्य रखना। है आज बस ऐसे ही बात करेंगे आराम से। हाँ बिल्कुल। ठीक है। हाँ, क्या कभी गुआ ने तुम्हें बताया कि मैं भी एक एथलीट था? हाँ, इन्होंने कई बार बताया मुझे आपके बारे में। ये उन दिनों की बात है। मैं भी बहुत कुछ बदलाव लाना चाहता था, तुम्हारी तरह। पर मैंने बहुत मुश्किलों का सामना किया और फिर हार गया। और आज तुम भी वही कर रहे हो, बिल्कुल वही। सच कहूं, मैं तुम्हारा फैन हूं। लेकिन डोंगसिन सिटी बे सिटी से अलग है। जाओ डोंग ने क्लब संभाल लिया अपने पिता के बाद, और अब वो क्लब काफी मॉडर्न क्लब है। तो उसे चलाना इतना भी मुश्किल नहीं है। लेकिन डोंगसिन सिटी काफी पुराना है और काफी उलझा हुआ। आपसी मतभेद हैं। तुम्हें एक अच्छा प्लान बनाना होगा इस बदलाव के लिए। अब तक तो सब ठीक हो रहा है वहाँ। किस्मत अच्छी है शायद। अच्छी बात है। फिर भी कभी भी अगर कोई भी सवाल हो या फिर कोई सलाह चाहिए तो आ जाना। हाँ, आखिर मुझे भी तुमसे ज्यादा तजुर्बा है। मैं तुम्हारी कुछ तो मदद कर सकता हूँ। हैं? थैंक यू, सुनकर अच्छा लगा। ठीक है, ये लो। आपके लिए। अरे तुम आ गई? दीदी। हाँ, ये इनकी बड़ी बहन है, जिनको छोटी है। डिनर के लिए नीचे आ जाना। हाँ। कितना इंतजार करवाया। ओह दादी माँ। अब मेरी बारी है बात करने की। हेलो दादी, मैं हूँ लिन यांग। लिन? मॉम, यहाँ पर बैठ जाओ ना। हाँ, बिल्कुल नहीं, पहले खाते हैं। देखो, खाना भी तैयार है। खाते हैं और बात करते हैं। लिन, आ जाओ आ जाओ, खाते हैं। आ जाओ यहाँ से। ओके। तुम डैड के पास बैठ जाओ। मॉम, यहाँ पर बैठो। बैठ जाओ बैठ जाओ। यहाँ बैठ जाओ। हे, टोंग कहाँ है? टोंग, वुदोंग। आ रही हूँ। दादी, ये लो चाय थैंक पियो। यू। ये लो अंकल। थैंक यू। शाओडोंग, अब दिखा मैं तुम्हें। देखा था पर तुम बातों में लगे हुए थे। दादी, मैं आपको चावल देती हूँ। थैंक यू। आराम से खाओ, कोई भी जल्दी नहीं है। गो की मॉम कुछ देर में आने वाली है। हाँ हाँ, इसे खाओ ना, ये अच्छा लगेगा। दादी, मॉम, आप ये लो। शुरू करो। लिन, तुम भी शुरू करो।
थैंक यू अंकल। तुम्हारे क्लब के जो कोच हैं वो सब बहुत अच्छे हैं। उन्होंने जो है बहुत सारे प्लेयर्स तैयार किए हैं, वो बहुत कीमती है। खाओ अब। यहाँ का क्लब थोड़ा अलग है अंकल। यहाँ सब परिवार है। आप शायद कम समझ रहे हैं। बे सिटी भी कमाल की है। हमारे पास भी बहुत अच्छे प्लेयर्स हैं। हाँ बिल्कुल सही कहा, यहाँ भी प्लेयर्स अच्छे हैं। हाँ? डैड, आपके मेहमान ने अभी तक कुछ नहीं खाया है। काम की बातें बंद करो। सही कहा, उसे खाने दो। चलो ये पीते हैं। ओके। हाँ, वेलकम लिन। थैंक यू दादी। लिन, हम पर तुम्हारे बहुत एहसान है। तुमने हमारे जियोशियन का बहुत ख्याल रखा। वो बच्चा बहुत शरारती है, शाओडोंग जैसा नहीं है, बिल्कुल उल्टा है। उसने जरूर तुम्हें परेशान किया होगा। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। शांगडोंग और मैं काफ़ी पुराने दोस्त हैं। अगर गुहो ना भी होती, शासन को फिर भी देखता। हाँ, हम दोस्त हैं। ये कुछ नया था। वो मेरा ब्रदर इन लॉ है। दादी, अंकल, पहली बार आया हूँ तो मैं रोस्ट करूँगा। बैठो बैठो। आप दोनों के लिए मैं रोस्ट करूँगा। दादी, अंकल। अंकल, ओके, थैंक यू। अच्छा भाई, मैं चलता हूँ। गो की मॉम आने वाली है और उनसे भी खूब बातें करना। तो लिन, अब यहाँ आते रहना। ठीक है अंकल। ठीक है, चलता बाय हूँ। डैड। हाँ? बाय अंकल। बाय अंकल, बाय। आंटी का कॉल है, अब जरा रुकना। हम खा चुके हैं। मैं दादी को ऊपर ले जाती हूँ, तुम यहीं रुकना। ठीक है। दादी, हाँ, बहुत काम हो गया। ठीक है, ठीक अब आप है। आराम करो। चलो।